go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me, now you're everywhere I see. Set me free, let me. हेलो बंधुओं को वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूँ जियाउर। आज बहुत दिन बाद ब्लॉग कर रहा हूँ संडे राइड। मेरे साथ है स्टिंग राइडर एंड स्टिंग राइडर ने फिलहाल नया बाइक ले चुका है, ड्यूक 390 सॉरी एडवेंचर 390 एंड वी आर हेडिंग टूवर्ड्स बंगाईगांव। ये बाइक हम लोगों ने लास्ट फ्राइडे को फ्राइडे को हम लोगों ने नहीं थर्सडे को हम लोगों ने बंगाईगांव केटीएम बंगाईगांव से लिया हुआ है एंड इसका प्राइस आया है, बताऊंगा बाइक का एक छोटा सा रिव्यू पूरा बाइक दिखाने के टाइम पे बताऊंगा। एंड मैं बहुत दिन बाद आज ब्लॉग कर रहा हूँ, बहुत दिन मतलब अरसा हो गया, बहुत साल बाद ब्लॉग कर रहा हूँ। साथ में है औरूप जिनाना चौहान एंड पियांशु द 17 राइडर आगे से ज्वाइन करने वाला है और भी राइडर ज्वाइन करेंगे, देखेंगे। एडीवी राइडर एंड अभिजीत शायद। तो एक साल बाद शायद मैं ब्लॉग कर रहा हूँ। एक साल में क्या क्या हुआ, बहुत कुछ हुआ। मैंने बहुत सारा राइड किया बट एक भी ब्लॉग नहीं आया। माजुली, दार्जिलिंग, मेघालय, बहुत राइड था, मतलब संडे राइड तो था ही, या फिर थोड़ा लेजी हूँ इसलिए ब्लॉग बना नहीं पाया। मैं वीडियो करते गया बट एडिट नहीं किया। भाई साहब क्या बताऊँ इस बाइक के साथ मेरे साथ क्या क्या हुआ। पहले लास्ट नवंबर में मेरा दोनों रिम जो है वो बैंड हो गया था। तो गाइस वो रिम का कॉस्ट कितना आया था, मतलब मैंने इंश्योरेंस क्लेम किया था गाइस, अंदाजा लगा लो, मैं 2 सेकंड देता हूँ। वैसे इस रिम का कॉस्ट आया था 1,18,000 रुपये, मतलब एक बाइक आ जाएगा इसका एलओए अगर 2 बेच दे तो। एंड फिलहाल कुछ दिन पहले मैंने लास्ट ईयर ही मेरा ये स्पीडोमीटर जो है इसका अंदर से वो क्रैक होने लगा ड्यू टू द टेम्परेचर इशू। यहाँ बना नहीं तो इंडिया में हो जाता है, किसी बाइक में टेम्परेचर इशू में अंदर से क्रैक होता है। तो ये स्पीडोमीटर मैंने चेंज किया है, तो इसका प्राइस भी भाई एक स्कूटी आ जाएगा, आराम से एक स्कूटी आ जाएगा। एंड इसका प्राइस था 61,000 गाइस, कैन यू इमेजिन। मैंने चेंज किया, ये भी वारंटी पे आया, नहीं तो मेरा बड़ा चूना लग जाता। फिर से ये मैंने वारंटी क्लेम किया, फिर से क्रैक होने लगा, इधर से फिर से क्रैक होने लगा। लगाने के बाद 2 दिन बाद ऐसा, तो 2 दिन बाद ऐसा ही कुछ। एंड फिलहाल मेरा इस बाइक का 7 सर्विस हो चुका है एंड आई हैव रोड मोर देन 10,000 किलोमीटर। जितना भी चला रहा हूँ उतना मोर स्मूथनेस आ रहा है ड्यूक 790 में मेरे फ्राइडे पे। एंड आगे का राइड दुर्गा पूजा के बाद कहीं पे जाएंगे, 5-7 दिन का राइड शायद मैं जाऊंगा, देखता हूँ कि होता है कि नहीं। लेकिन बाकी राइडिंग में की पूरा टीम जाने वाला है, पूरा टीम मतलब कुछ मेंबर जाने वाला है। एंड लेट्स एंजॉय द राइड एंड मीट द अदर गाइस हु आर वेटिंग फॉर अस फॉर द संडे राइड। एंड आज का राइड का डेस्टिनेशन कुछ मालूम नहीं है, जाने के बाद पता चलेगा कहाँ जाएंगे। सो हम लोग ऐसे ही राइड कर रहे हैं कुछ दिन से विदाउट डेस्टिनेशन मतलब कहीं भी चले जाते हैं। सो राइट नाउ एट गौरीपुर एंड द टाइम इज 10:30। देखो कितने लेजी हो गए हम लोग, सुबह भी नहीं निकलते आजकल, एकदम आराम से खा पी के चाय पी के उसके बाद धीरे धीरे म्यूजिक लगा के हम लोग मतलब निकलते हैं। ऑलराइट गाइस, तो AS17 राइडर एंड स्टिंग राइडर औरूप जिनाना चौहान, कैसा लग रहा है बाइक चला के? बहुत दिन बाद आपके लिए ब्लॉग कर रहा हूँ। नहीं आज ब्लॉग आएगा, मतलब कल आएगा। हाँ तो राइडर ने बाइक ली है कुछ दिनों पहले और आज मतलब राइड के साथ साथ पार्टी भी देंगे। ऐसा बात है, ये बात मुझे पता नहीं था, ब्लॉग में आएगा तो दिखा दूंगा पार्टी देने से। हाँ पार्टी देगा तो दिखा दूंगा, नहीं देगा तो पिज्जा खाने चले। चलो हाउ यू राइड इन डाउनहिल, हम ऐसे चलाते हैं। ओहो होपफुली साउंड इज कमिंग। मेघालय राइड पे मैंने पूरा वीडियो किया था,
साउंड नहीं आया। मेरा गलती था कि मैंने चेक नहीं किया था, तो और जो कार्ड के बाद कार्ड में डालता गया एंड लगभग 80% वीडियो में साउंड नहीं आया। एंड उसका क्या हुआ था, मेघालय राइड पे ये गोप्रो माउंट थोड़ा मेरा नीचे लगा हुआ था, फ्रेम भी बहुत ख़राब था, इसलिए मैंने कोई भी वीडियो अपलोड नहीं किया। नहीं तो मैं कॉन्टिन्यूस ब्लॉग कर रहा था, पता नहीं साउंड नहीं आया। मेरा सबसे बड़ा गलती, मैंने साउंड 4 दिन राइड था, एक दिन भी चेक नहीं किया। मैं जब ब्लॉग करता हूँ तो घर में आके एडिट करता हूँ, इसीलिए गलती हो गया। वेल तो अभी हम लोग पहुंच गए हैं बिलेशिपारा एंड इधर पे शायद एडबी गए होगा एंड पेट्रोल पंप, एचपी पेट्रोल पंप, ये हमारा एक तरह का मिड पॉइंट है। मिड पॉइंट नहीं, इधर पे लोग रुकते हैं। तो कहा गया, हाँ इधर पे है हमारा एडबी गए, तो एक साथ हम लोग अभी जाएंगे, डिसाइड करेंगे कि किधर जाना है। वेल तो हम लोग हाईवे से लेफ्ट ले चुके हैं नियर बिलेशिपारा, मतलब किसी गांव के और या फिर पता नहीं एडबी गाय कहाँ ले जा रहा है, वो तो मज़े से चला रहा है। लेकिन जब भी मैं इस तरह का रोड में घुसता हूँ तो गैस अपना तो पावर ही ख़त्म हो जाता है। ऐसा फील हो रहा है क्योंकि बहुत देख के चलाना पड़ता है एंड बहुत सारे लोग रहते हैं, बट आई थिंक द प्लेस विल बी ब्यूटीफुल। आगे जाके पता चलेगा। किमान किलोमीटर यार पूरा, किमान किलोमीटर यार पूरा। अच्छा, ये रोड बहुत ही बढ़िया है राइड करने के लिए, मतलब चला के बहुत मज़ा आता है। एंड अकॉर्डिंग टू एडीपी गाइड इट्स 15 to 16 किलोमीटर आवर डेस्टिनेशन, द अननोन डेस्टिनेशन। उधर ही पहुंच के पता चलेगा कि कैसा है प्लेस, लोकेशन, एवरीथिंग। ओहो भाई, ऑफ रोड शुरू एंड पता नहीं कैसा रिएक्ट करेगा अभी A790। वैसे भी मेरा टायर का हालत बहुत ख़राब है। थोड़ा सा ऑफ रोड है, शायद डेस्टिनेशन पहुंच गए हम लोग। अभी मत बोलना कि ट्रैक करना पड़ेगा, क्योंकि मैं बाइक छोड़ के नहीं जाने वाला हूँ और ट्रैक भी नहीं करने वाला हूँ। लो कहाँ लेके आया। राइड करके तो अच्छा लगा, बट लोकेशन के बारे में पता नहीं। क्या नाम है जगह का? हाँ, हवाई झरना, वो हवाई वाटरफॉल, हवाई झरना। Let me go, there's no doubt. Gotta get out of this small town. You took my heart from me. Now you're everywhere I see. Set me free, let me fly. Let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year. We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart, it's already broken. You don't have to wait. I can take the pain. I will surrender. Let me go on a new adventure. It's my time, watch me build another life. Find another space, explore the world and find my place.
you find some peace of mind. Hope the night was worth your time.